अस्सलाम गाइस। अच्छा, हमारे पास ये A72 आया है सैमसंग का, जिसका फ्रंट ग्लास ब्रोकन है। द टच इज़ वर्किंग कम्प्लीटली फाइन, लेकिन जो फ्रंट ग्लास है वो आप देख सकते हैं कि फ्रंट से टॉप से टूटा हुआ है। तो ऐसा सेट जिसका टच प्रॉपर काम कर रहा हो, लेकिन सिर्फ फ्रंट का ग्लास टूटा हो तो उसका सिर्फ ग्लास चेंज होता है, उसकी एलसीडी चेंज नहीं होती। तो अब हम इसका फ्रंट ग्लास चेंज करेंगे और इसके बाद आपको इसका आफ्टर दिखाएंगे। दिस इज सैमसंग ए गैलेक्सी S72। दिस इज द आफ्टर। यू एज यू कैन सी, हमने इसका फ्रंट ग्लास चेंज किया है। द टच इज स्टिल वर्किंग कम्प्लीटली फाइन, और कंडीशन इसकी वैसे भी साफ़ सुथरी थी साइड्स और बैक से। अब इसका फ्रंट ग्लास भी चेंज हो गया है तो इसकी बिल्कुल चमचमाता शाइनी A72 सैमसंग का, सिर्फ फ़ोन फिक्स पे। थैंक यू।